गई। अब फीकी पकौड़ी भी उतार लेती हूँ। उतारने के बाद कौवे को, गाय को और मंदिर में देते हैं। ये मलमास में हमारे में होता है, जो हम ऐसा करते हैं, पकौड़ियाँ बना के गाय कुत्ते को और मंदिर में सब में देते हैं। तो वही आज मैं कर रही हूँ मंगलवार को। ऐसे तो शनिवार को करना चाहिए था, बट उस टाइम कुछ प्रॉब्लम थी, शनिवार को मैं नहीं कर पाई थी, तो मैं मंगलवार को कर रही हूँ। तो बस फटाफट से सब दे दूँगी। मैं खुशी को बुला दी हूँ, वो दे आएगी, मंदिर में भी दे आएगी और छत पर जाके कौवे को और बाहर गाय को सबको वो दे देगी। तो बस मंगलवार को मैंने और कुछ भी शूट नहीं किया था। ये है बुधवार का दिन, हो गई है मॉर्निंग। फिर से एक बार आप लोग को गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? तो यहाँ पे हो रही है सुबह की मॉर्निंग की टी और बारिश खूब हो रही है यहाँ पे। तो बस मैंने सोचा चाय बना लेती हूँ फटाफट से और गर्म गर्म चाय का मज़ा लेते हैं बारिश के साथ। तो मैं आप लोग को आगे दिखाती हूँ कि बारिश हो रही है। यहाँ बुधवार का दिन है, तो आ जाइए आप लोग ही साथ में बारिश के साथ गर्मा गर्म चाय का मज़ा लिया जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बारिश हो रही है, सुबह से ही बारिश हो रही है। तो बहुत ठंड है, काफ़ी ठंड है यहाँ पे। तो आज का वीडियो यहीं पे एंड कर रही हूँ, क्योंकि बारिश का मौसम है, कुछ भी बनाने का मन नहीं है आज। तो आप लोग को कैसा लगा आज का ब्लॉग ज़रूर बताइएगा। और अगर आप न्यू हो मेरे चैनल पर तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के साथ। तब तक के लिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो ब्लॉग में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, राधे राधे, टेक केयर ऑल ऑफ़ यू, लव यू ऑल।